गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, इस फोटो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं कि कितनी जल्दी आपका रिजल्ट आने वाला है। ओके, तो इस एक अखबार के माध्यम से, ठीक है, इसका मैंने एक कटिंग लिया हुआ है। तो इसमें उत्तर कुंजी तो जारी कर दिया गया है, उसके बारे में बताया गया है। और इसके साथ ही अगर आपको किसी भी प्रश्न पर कोई भी डाउट है तो आप 27 तक दर्ज करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज ही है 27 जून है आज। तो आज वो लास्ट डेट है, जब तक मतलब आज तक आप किसी भी प्रश्न को लेकर के अपना आपत्ति दर्ज करा सकते हैं, जिसके लिए आपको प्रति प्रश्न 50 रुपये देने होंगे। ठीक है, तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको ये पूरा डिस्कस करने वाले हैं कि कितनी जल्दी, जैसे कि लेवल 4 और 6 का रिजल्ट आपका कितनी जल्दी आरआरबी ने जारी किया था, उसी प्रकार लेवल 2, 3 और 5 का भी रिजल्ट आरआरबी आप जितनी जल्दी सोचे भी नहीं होंगे उतनी जल्दी यहाँ पर दे देगा। तो उम्मीद है कि यहाँ पर जो लेवल 2 और 3 और 5 का जो रिजल्ट है वो जुलाई के लास्ट वीक तक आपका आ सकता है। तो इसके लिए आप लोग लगातार इंतज़ार कीजिए। और इस वीडियो के माध्यम से हम आपको एक और बात बताना चाहते हैं कि बहुत से अभ्यर्थी ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि मेरा ना तो 2, 3 और 5 इनमें से किसी भी लेवल में अच्छा मार्क्स नहीं है। मार्क्स जो हैं, जो जितने होने चाहिए उतने नहीं हैं, कम मार्क्स हैं। इसलिए मैं अब टाइपिंग जो है, टाइपिंग नहीं करूँगा, टाइपिंग नहीं सीखूँगा। तो फ्रेंड्स, आप सबको मैं एक यही एडवाइस देना चाहता हूँ कि आप सभी लोग टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए। बिल्कुल देरी ना करते हुए टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि टाइपिंग आपका इसी एग्ज़ाम में आपके लिए लाभदायक साबित नहीं होगा। इसके अलावा आप जैसे कि कहीं पर भी अगर प्राइवेट जॉब भी करेंगे, बाई चांस इसमें नहीं हो पाता है और कहीं पर भी आप जॉब करना चाहते हैं, तो वहाँ पर ये टाइपिंग आपकी काफ़ी मदद करेगा। तो इसलिए सभी लोग अपना टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए। और यहाँ पर एक चीज़ और मैं बता देना चाहता हूँ कि जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ का वीडियो है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ का जो वीडियो है वो फ्रेंड्स हम अपने इसी चैनल पर कल मॉर्निंग में 7 बजे लेकर आ रहे हैं। तो आप सभी लोग उस वीडियो को देखना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि उस वीडियो में बिल्कुल जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ जाने वाला है, जो आरआरबी की तरफ से कट ऑफ जाने वाला है, अभी तक आपने देखा होगा हर चैनल पे लगभग एक्सपेक्टेड कट ऑफ का जो वीडियो है अपलोड हो चुका है। लेकिन उन सभी का एनालिसिस करने के बाद में हम आपको ये वीडियो प्रोवाइड कराएंगे। इसलिए इस वीडियो को देखने के बाद कल की जो वीडियो है उसको भी आप लोग देखना बिल्कुल ना भूलें। तो इस जो लेख में क्या दिया हुआ है वो भी हम आपको पढ़ के बता देते हैं। तो इसका जो हेडिंग है, आरआरबी की एनटीपीसी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी 2 की जारी हो गई है। ठीक है, रेलवे भर्ती बोर्ड को नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी के लेवल 2, 3 व 5 के लिए हुई सीबीटी 2 की आंसर की जारी हो गई है। आंसर की जारी होने के बाद अब सीबीटी 2 दे चुके अभ्यर्थी यह जान सकेंगे कि परीक्षा में उन्होंने कितने सवालों के सही जवाब दिए। अगर किसी सवाल के जवाब से वह संतुष्ट नहीं है तो अभ्यर्थी अपनी आपत्ति 27 जून तक दर्ज करा सकेंगे। प्रति आपत्ति मतलब प्रति क्वेश्चन पर आपको 50 रुपये और बैंक शुल्क भी अभ्यर्थी को जमा करना होगा। 50 रुपये तो आपको देना ही पड़ेगा, इसके अलावा बैंक जो शुल्क लेगा वो भी आपको देना पड़ेगा। इसका रिजल्ट जुलाई में जारी होने की संभावना है। आरआरबी प्रयागराज के चेयरमैन आर.ए. जमाली ने बताया कि आंसर की जारी कर दी गई। अभ्यर्थी 27 जून तक अपनी आपत्ति दर्ज करवा सकते हैं। अब देखिए, जैसे कि हर किसी ने आपको बताया होगा जुलाई में रिजल्ट दे दिया जाएगा, लेकिन कब दिया जाएगा जुलाई में किसी ने नहीं बताया।
कुछ लोग लास्ट वीक बता रहे हैं, जैसे कि मैंने भी लास्ट वीक बताया था, लेकिन आरआरबी है ये बहुत तेज़ी से एक्शन ले रहा है। तो ये कोई ज़रूरी नहीं लास्ट वीक में ही रिजल्ट आपका है, ये फर्स्ट वीक में भी रिजल्ट आ सकता है, 14, 15, 16, 17 तारीख में, इसमें भी आपका रिजल्ट आरआरबी जारी कर सकता है। इसलिए उसके बाद में जो होगा टाइपिंग के लिए आपके पास ज़्यादा समय नहीं बचेगा, इसलिए आप लोग अभी से टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए। बाई चांस आपका सिलेक्शन हो जाता और आपकी टाइपिंग बिल्कुल लो लेवल की होगी, उसके बाद में आपके पास सिर्फ पछताने के अलावा कुछ नहीं होगा, इसलिए अभी से आप लोग टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए। चलिए कल की वीडियो में मिलते हैं। इसके साथ ही हमारे इसी चैनल पर स्टडी रिलेटेड वीडियोज भी अपलोड किए जाते हैं, तो उन वीडियोज को भी आप लोग अवश्य देखा करें। चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करते हुए लाइक का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।